हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ 3 रोगों का गारंटीड इलाज। 3 रोगों को आप गारंटी से ठीक कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। हमारी बॉडी में 3 चीज़ें पैदा होती हैं, जो है एसिडिटी, या फिर किसी भी चीज़ की वाई पैदा हो जाती है, वात पैदा हो जाती है, जिससे जोड़ों में, घुटनों में, टांगों में कहीं भी दर्द होने लगता है, या फिर खांसी। जो खांसी होती है वो हमेशा ही रात को, दिन में भी होती है, लेकिन जिसको भी खांसी होती है वो रात में ज़्यादा अपना विकराल रूप ले लेती है। जिनको चाहे जोड़ों में दर्द हो रहा है, कमर में दर्द हो रहा है, घुटनों में दर्द हो रहा है, वो सुबह सुबह ज़्यादा फील होता है। और जितनी भी एसिडिटी या गैस बननी होती है वो हमेशा ही दोपहर में ज़्यादा होती है। तो इन तीनों रोगों को कैसे ठीक करें, किस तरीके से ठीक करें, तो आज वो तरीका मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताती हूँ, सुबह से स्टार्ट करते हैं। सुबह सबसे ज़्यादा वात होती है, किसी भी चीज़, जोड़ों में कोई दर्द हो रहा है या फिर घुटनों में दर्द हो रहा है तो सुबह ज़्यादा फील होता है। उसको ठीक करने के लिए, यानी आपकी बॉडी में वात इकट्ठा ही ना हो, जिनको भी जोड़ों में दर्द हो रहा है वो नहीं हो, तो आपको क्या करना है, रोजाना 1 चम्मच रात को मेथी दाना भिगो देना है और सुबह इस मेथी दाने को खा लेना है। 1 चम्मच ही खाना है। 3 महीने आपने रेगुलर ऐसे ही करना है। उसके बाद 15 दिन का ब्रेक कर लीजिए, फिर 3 महीने रेगुलर कर लीजिए। ऐसे करने से जिनकी बॉडी में बहुत ज़्यादा वात इकट्ठी होती है वो इकट्ठी होना बंद हो जाएगी, क्योंकि इसकी जो टेस्ट होता है वो कड़वा होता है और ये वात को दूर करता है। जिनको जोड़ों का दर्द है, यानी अर्थराइटिस, जॉइंट पेन है, उनको ये ट्रीटमेंट ज़रूर फॉलो करना है। जो बिल्कुल तंदुरुस्त हैं और तंदुरुस्त ही रहना चाहते हैं कि वात उनकी बॉडी में नहीं आए, तो वो 10 दिन खाकर 15 दिन का ब्रेक करें और फिर 10 दिन लें। इसी रूटीन से आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं दोपहर की, जिसमें कि एसिडिटी पैदा होती है, बहुत गैस पैदा होती है। कुछ लोगों को एक्सट्रीमली एसिडिटी बनती है, वो सिर में जलन पैदा भी सीने में जलन पैदा करती है। कुछ लोगों को सिर पर दर्द पैदा कर देती है, कुछ लोगों को पेट में दर्द होने लगता है, यानी ये प्रॉब्लम एसिडिटी से होती है। तो आपको सिर्फ एक ही काम करना है, सब्जी बनाते हो तो सब्जी बनाते टाइम जो जीरा बीच में डालते हैं ना, तो उसकी जीरे की जगह आप अजवाइन डाल दीजिए। जीरे की जगह अगर अजवाइन डालोगे तो घर में किसी को भी एसिडिटी नहीं हो सकती, ये पक्की बात है। इसीलिए जीरे की जगह अजवाइन यूज़ करने लग जाए तो एसिडिटी, गैस, ये प्रॉब्लम नहीं होगी। सब्जी में डालनी है, पक जाएगी, आप खा लीजिए। इस तरीके से एसिडिटी को दूर किया जा सकता है। अब बात करते हैं कि जो खांसी आती है रात में, चाहे दिन में आती है तो दिन में भी आप इसको फॉलो कर सकते हो, बट मैं स्पेशली बताती हूँ कि रात में ज़्यादा होती है जो भी खांसी जैसी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि रात में ठंड थोड़ी बढ़ जाती है, चाहे गर्मियों हो चाहे सर्दियों हो, फिर भी बढ़ जाती है। तो इस कफ को कैसे दूर करें, इस खांसी को कैसे दूर करें, चाहे बलगम वाली हो चाहे सूखी खांसी हो, तो आपने क्या करना है, अदरक का रस लेना है 1 चम्मच, उसको हल्का सा गर्म कर लीजिए, यानी आपने उस रस को पका लिया, उसको दोबारा आप ठंडा कर लीजिए, वो ठंडा भी हो गया। उसके अंदर आधा चम्मच आप शहद मिक्स कर दीजिए और 1 चुटकी काली मिर्च मिक्स कर दीजिए। इस तरीके से अगर आप लोगे तो किसी को भी कभी खांसी नहीं हो सकती। कफ की प्रॉब्लम है वो दूर होती है, चाहे बलगम पैदा हो रही है चाहे सूखी खांसी है, ये चीज़ नॉर्मल हो जाएगी। वैसे तो चाय पीने की हैबिट अच्छी नहीं है, क्योंकि उसमें कैफीन भी होता है और वो एसिडिटी पैदा करने वाली चीज़ है। लेकिन अगर आप नहीं रह सकते और आपको खांसी भी आती है तो अपनी चाय में ना 1 चुटकी काली मिर्च मिक्स कर दीजिए। तो ऐसे करने से किसी को भी खांसी की प्रॉब्लम लाइफ टाइम कभी नहीं होगी। ये थे 3 रोगों के गारंटीड इलाज। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी, प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। अगर आप इसी वीडियो को पंजाबी में सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप पंजाबी में भी लिंक इसका ले सकते हैं। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।